एक दिन ताज़ा खबर के एडिटर से मिला और मैंने पूछा, इतने सारे साउंड इफेक्ट तुम कहाँ से लाते हो और अपने मूवीज में कहाँ से यूज करते हो, हमें भी बता दे भाई। पर उसने बताने से मना कर दिया। लेकिन उसे इस वेबसाइट के बारे में नहीं पता था। मुझे कौन सा साउंड चाहिए और किस तरह का साउंड इफेक्ट चाहिए, मुझे इस वेबसाइट में जाना है और टाइप कर देना है और वो मुझे लिटरली कुछ सेकंड के अंदर में दे देगा, और वो भी फ्री। तो आप भी प्रोफेशनल वीडियो एडिट करना चाहते हैं, प्रोफेशनल शॉर्ट्स वीडियो बनाना चाहते हैं, तो तुम इस वेबसाइट का यूज कर सकते हो। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करो, शेयर करो और चैनल को सब्सक्राइब करो। मैं हूँ सोनू सौरभ।